हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड आज मैं बना रही हूँ पास्ता तवा पिज़्ज़ा। देखिए मैं इसको कैसे बनाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इस पर डालती हूँ पिज़्ज़ा सॉस। फ्रेंड्स मैंने डाला इस पर पिज़्ज़ा सॉस। मैं इसको अच्छे से फैला लेती हूँ। अब मैं इस पर डालती हूँ थोड़ी सी शिमला मिर्च, थोड़ा सा प्याज, थोड़ा सा और थोड़ा सा टमाटर, अब मैं इसमें डालती हूँ पास्ता। इसको मैं अच्छे से डालूंगी। इसको मैंने सिंपल तरीके से बनाया है, केवल बॉईल करके पास्ता मसाला डाला है इसमें, और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं डाला मैंने इसमें। मैं इसको अच्छे से इस पर कर लेती हूँ। अब मैं डालती हूँ इस पर चीज़। इसमें मैं अच्छे से चीज़ डालती हूँ। अब मैंने इस पर तवा रखा है। गैस को मैंने बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसको चलाया है। अब मैं जो मैंने पेस्ट तैयार किया था इसको मैं इसको आराम से रख देती हूँ। अब इसको ऐसे रखती हूँ जो इसकी स्ट्रीम अंदर ही रहे। देखिए फ्रेंड, ये बनके तैयार हो गया है। अब मैं इस पर डालती हूँ ओरिगेनो। अब मैं इसको कट करती हूँ। फ्रेंड, मेरा पिज़्ज़ा पास्ता